वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। आज हम बना रहे हैं इजी एंड टेस्टी भिंडी की रेसिपी। चलिए, हमने अपनी भिंडी धो ली है, उसे कट कर लिया है और काट लिए हैं अपने कांदे, टमाटर और मिर्ची। हमने अपनी कढ़ाई चढ़ाई है, कढ़ाई हो गई गर्म, उसमें डाला तेल। हो गया तेल गर्म, उसमें हमने डाले हैं अपने कांदे, कांदे हो गए लाइट ब्राउन। फिर हमने उसमें डाल दिए हैं अपनी मिर्ची, सॉरी मिर्ची नहीं, भिंडी, भिंडी डाल दिए हैं। फिर उसमें डाले हैं अपनी मिर्ची, टमाटर, नमक और उसको अच्छे से मिक्स करके उसे अच्छे से पकने दिया है। और लो जी, हमारी हो गई है भिंडी की रेसिपी तैयार। खाओ पियो मज़े करो।